हमारे चेंज बहुत सारी प्रॉपर्टियां छोटी फोटो में वो बनाते हैं इस बनाते हैं जैसे ऊपर हमारा पूरा पास है तो चीजें हम अलग बनाए वो सारे विश्व करके ठीक है इसका मतलब देखो में भी बराबर से तो इस पर अधिकार वो भी देखो जैसा एग्जाम्पल हम इस ओके ओके ठीक है इस तरह का वही कारण हम अधिकारी इस पर हमें ऐसे को समझाएंगे इसका कारण हमारे लाइफ में ऐसे पास नहीं है तो बहुत कोई क्या हमारे